हेलो गाइस, फिर से नए वीडियो में स्वागत है। तो दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे कि 2023 में दोस्तों जो भी आप रिंगटोन डाउनलोड करना चाहते हैं तो गाइस सबसे खास बात है आपके मोबाइल में एमबी हो या ना हो, डाटा हो या ना हो, आप दोस्तों उसे सुन सकते हैं। तो गाइस कैसे करेंगे मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो आपको यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करेंगे और अगर जैसे यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। तो गाइस आपको क्या करना है, पर सर्च बार है, यहाँ पे देख सकते हैं। सर्च बार में आपको क्लिक करना है रिंगटोन, ठीक है दोस्तों। आपको रिंगटोन डाउनलोड करना है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं रिंगटोन लिखा हुआ हूँ, तो रिंगटोन को यहाँ पे देख सकते हैं। तो आज आप देख सकते कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। तो आज आप क्या करना, जिस भी आप रिंगटोन को डाउनलोड करना चाहते हैं आप उस पर टच कर देंगे। उसका दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे डाउनलोड का ऑप्शन है, देख सकते हैं। डाउनलोड का ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसका दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं वो रिंगटोन डाउनलोड हो रहा है और दोस्तों डाउनलोड हो गया, ठीक है। तो आज चलिए आपको दिखाते हैं कहाँ पे वो डाउनलोड हुआ, ठीक है। तो यहाँ से बैक आएंगे, ठीक है। तो आज यहाँ पे देखेंगे लाइब्रेरी का ऑप्शन है, यहाँ पे देख सकते हैं कार्नर साइड में लाइब्रेरी, ठीक है। आपको इस पर टच करना है, ठीक है। जब लाइब्रेरी टच करेंगे तो दोस्तों कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे देखेंगे डाउनलोड वीडियो का ऑप्शन है, देख सकते हैं डाउनलोड, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड, इस पर आपको टच कर देना है, ठीक है। और रिंगटोन ऊपर है, यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर में है। तो क्या करना है आपको, इस पर मैं टच कर दूंगा और दोस्तों आपको दिखाऊंगा डाटा को ऑफ करके, ठीक है। पहले डाटा को ऑफ कर देते हैं, ठीक है। उसका दोस्तों डाटा ऑफ है, ऊपर भी देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं डाटा ऑफ है, ठीक है। अब मैं दोस्तों आपको सुना के दिखाता हूँ। तो गाइस आप इस तरीके से किसी भी रिंगटोन को आप डाउनलोड करके सुन सकते हैं, जब चाहे तब आप उसे सुन सकते हैं।